हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपको मेरे यूट्यूब चैनल अंशु हैक्स में। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि अगर आपके आईफोन में कॉल साउंड प्रॉब्लम है, लगभग कभी क्या होता है कि ज़्यादा दिन चल जाता है, 1 साल या 2 साल मोबाइल आपका आईफोन अगर चल जाता है तो उसमें साउंड प्रॉब्लम इशू क्रिएट हो जाता है। तो उसी से रिलेटेड आपको ये वीडियो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, जिसमें आपको अगर आप किसी को कॉल करते हैं आपको वॉल्यूम और फुल पे रहता है और उसके बाद भी आपको जो कॉल साउंड होता है वो बहुत ही स्लो सुनाई देता है, या फिर आप स्पीकर पर डालते हैं तो भी उसको स्लो सुनाई देता है। तो उस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करते हैं, इसलिए आपको हम ये वीडियो बना के आपको दिखा रहे हैं, जिससे आपको मैं 3 से 4 स्टेप बताऊंगा। सिर्फ आपको उसी को फॉलो करना है। उसको आप जो फॉलो कर लेंगे तो उससे आपका ये प्रॉब्लम, ये बग्स आपका फिक्स हो जाएगा और आपका आईफोन आसानी से स्मूथली चलने लगेगा और आपके जो कॉल्स हैं, साउंड कॉल्स हैं, वो आप आसानी से उसको आपके जो नॉर्मल जो वॉल्यूम होती है उसी वॉल्यूम पे वो आईफोन आपका चलने लगेगा। सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद हम देखिए, सेटिंग में जाने के बाद इसमें एक्सेसिबिलिटी में जाएंगे। एक्सेसिबिलिटी थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, इसमें फिजिकल एंड मोटर वाले ऑप्शन में टच का ऑप्शन आ रहा होगा, हम टच पे क्लिक करेंगे। इसमें अगला जो ऑप्शन आ रहा होगा और कॉल ऑडियो रोटिंग पे क्लिक करके इसको हमें ऑटो, देखिए ब्लूटूथ और स्पीकर पे होगा तो इन दोनों में किसी ऑप्शन पे होगा, इसको आपको ऑटोमेटिक पे रखना है। अगर आपको ऑटोमेटिक पे है तो उसको ऑटोमेटिक पे ही आप रखिए, तो उससे आगे आपको कुछ नहीं करना है, उस ऑटोमेटिक पे रख के आपको छोड़ देना है। आप इस पर बैक हो जाइए। बैक हो जाने के बाद हम फिर उसी अपने सेटिंग पे चलेंगे। नॉर्मल जो सेटिंग का जो फोल्डर है उसी पे चलेंगे। इसमें आपको हम जो सेकंड प्रोसेस है वो आपको बता रहे हैं। एक्सेसिबिलिटी पे जाएंगे। एक्सेसिबिलिटी पे जाने के बाद आपको देखिए एक ऑप्शन आ रहा होगा है, सबसे नीचे थोड़ा स्क्रॉल करेंगे, हियरिंग डिवाइसेस। तो आप हियरिंग डिवाइसेस में आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे देखिए जो ऊपर सबसे जो पहला ऑप्शन है सर्चिंग कर रहा है, यहाँ पे एक ब्लूटूथ का ऑप्शन आता है, उसको भी आपको टर्न ऑफ कर देना है। और जो हेयरिंग एड कंपेटिबिलिटी होता है उसको भी आपको टर्न ऑफ ही कर देना है। तो दोनों ही आपको टर्न ऑफ कर देना है। उसके बाद फिर हम बैक जाएंगे। ये सेकंड प्रोसेस हो गया। अब आपकी हम तीसरे प्रोसेस के बारे में बताएंगे। हम सेटिंग पे ही जाएंगे, फिर से हम एक्सेसिबिलिटी में जाएंगे। एक्सेसिबिलिटी में आपको जाने के बाद इसमें आपको एक ऑप्शन आएगा, देखिएगा थोड़ा सा नीचे जाएंगे। हेयरिंग डिवाइसेस के नीचे साउंड रिकॉग्निशन है, उसके नीचे ऑडियो विजुअल है। ऑडियो विजुअल में हम जाएंगे। ऑडियो विजुअल में जाने के बाद देखिए थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे। फ़ोन नॉइज़ कैंसलेशन है, तो फ़ोन नॉइज़ कैंसलेशन को हमें टर्न ऑफ कर देना है। फ़ोन नॉइज़ कैंसलेशन को इसलिए ऑन कर देना है कि क्योंकि फ़ोन नॉइज़ कैंसलेशन ये जब हम ऑन रखते हैं तो ये कभी ये जो है ऑडियो को जो वॉइस होती है उसके बैकग्राउंड को रिमूव करता है, जिससे कि जो बैकग्राउंड में आवाज़ है तो उसको रिमूव रखता है। लेकिन साथ साथ इसके साथ ये प्रॉब्लम होता है कि आपके कभी कभी आईफोन के एक्चुअल साउंड को भी रिमूव कर देता है। तो इसलिए हमें इसको टर्न ऑफ रखना है, इसको ऑन नहीं करना है। अभी आपका हम फिर ये एक प्रोसेस हो गया। फिर बैक जाएंगे हम। बैक जाने के बाद हम जो है इसमें एक और ऑप्शन उसी में सेटिंग में जाएंगे, एक्सेसिबिलिटी में जाएंगे। अब देखिए इसमें एक ऑप्शन आ रहा होगा हियरिंग एड डिवाइस के नीचे साउंड रिकग्निशन को क्या करना है, हमें ऑफ कर देना, टर्न ऑफ कर देना है। इसको ऑन नहीं रखना है, इसको भी टर्न ऑफ कर देना है। तो ये 3 से 4 प्रोसेस जो हमने आपको बताया है, ये 3-4 सेटिंग आपको कर लेना है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बताने जा रहा हूँ, जिसको आप ध्यान से देखिएगा, आपको इस प्रोसेस को कैसे करना है। तो देखिए अभी आप क्या क्या करना है, आपको आईफोन जो होता है उसमें आपको कवर रिमूव कर देना है। कवर जब आप रिमूव कर देंगे तो इसमें क्या है कि कुछ इस तरह का रहता है। आपका जो स्पीकर है यहाँ पे जो दिख रहा है आपको, इसमें क्या करना है आपको कि आप एक नॉर्मल से जो टूथ ब्रश होता है वो ब्रश ले लीजिएगा। ब्रश को जो है पेट्रोल या फिर केरोसिन में डुबोकर उसको क्या करना है आपको, ये जो एरिया है इस एरिया को आप उसको उस ब्रश से साफ़ कर लेना है। जिससे कि आपको पानी से नहीं, बिल्कुल भी नहीं करना, नहीं मोबाइल ख़राब हो जाएगा आपका। उससे आपको पेट्रोल या केरोसिन से ही इसको आप साफ़ करेंगे, क्योंकि पेट्रोल केरोसिन हवा जब आप इसमें लगाएंगे तो वो हवा में आसानी से उड़ जाता है। अगर पानी इसमें लगाएंगे तो पानी ईजिली आपके स्पीकर के अंदर चला जाता है और स्पीकर ख़राब हो जाएगा। लेकिन पेट्रोल और केरोसिन जब वो आप ब्रश में लगाएंगे, ब्रश इसमें साफ़ करेंगे तो वो हवा में उड़ जाएगा और इजली से उसको साफ़ भी कर देगा। तो इसको आप ज़रूर कर लीजिएगा। इस प्रोसेस से भी आपका ये जो प्रॉब्लम है फिक्स हो सकता है। फ्रेंड्स, अगर इसके बाद भी आपके ये प्रॉब्लम फिक्स नहीं होती है तो आपका अगला जो ऑप्शन करना है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। सेटिंग में जाएंगे, यहाँ पे आपको स्क्रॉल करेंगे तो जनरल का ऑप्शन आ रहा है।
तो इसको स्क्रॉल करके एकदम टॉप पे स्क्रॉल कर लेंगे तो नीचे आप देखिए आपके क्वेश्चन ऑप्शन आ रहा है ट्रांसफ़र और रीसेट आईफोन। तो इस ट्रांसफ़र और रीसेट आईफोन पे हम क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए सबसे नीचे एक ऑप्शन आ रहा है रीसेट का और दूसरा ऑप्शन आ रहा है इरेज ऑल कंटेंट एंड सेटिंग। तो हमें क्या करना है कि रीसेट पे क्लिक करना है। इसमें 4 से 5 ऑप्शन आ रहा है रीसेट ऑल सेटिंग, रीसेट नेटवर्क सेटिंग। हमें क्या करना है कि रीसेट नेटवर्क सेटिंग कर देना है, तो इससे नेटवर्क सेटिंग सारा रीसेट हो जाएगा। रीसेट ऑल सेटिंग कर देना है। रीसेट ऑल सेटिंग करने से इसके सारे सेटिंग रीसेट हो जाएंगे। फिर से आप इसको सेटिंग को ठीक से प्रॉपर तरीके से स्टार्ट करके फिर से अपने आईफोन का चला कर देखेंगे, आपका आईफोन का प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। अगर इसके बाद भी आईफोन प्रॉब्लम फिक्स नहीं होता है तो अगला प्रोसेस आपको क्या करना है कि इरेज ऑल कंटेंट एंड सेटिंग। आपको सारे कंटेंट और सेटिंग को इरेज कर देना है। इससे आपके सारे लेकिन सबसे इस प्रोसेस को करने से पहले आपको अपने आईफोन का बैकअप ले लेना है, पीसी में ले लेना है, आईपैड में ले लेना है या फिर आपका गूगल ड्राइव में ले लेना है, तब जाके ये प्रोसेस करिएगा, नहीं तो आपके डाटा रिमूव हो जाएंगे। ये प्रोसेस आप जब कर लेंगे तो आपका आईफोन प्रॉपर वर्क करने लगेगा। लेकिन जो सेटिंग्स है वो जो आपको मैंने बताया है, जो उसको भी उसको फर्स्ट प्रायोरिटी पर रखिएगा। पहले उन सब चीज़ों को कर लीजिए, उन सेटिंग्स को ऑन कर लीजिएगा, ऑफ़ कर लीजिएगा, उसके बाद ही इस प्रोसेस को लास्ट में करिएगा। उसके बाद आपका ये आईफोन वॉल्यूम प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आया होगा तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। बेल आइकन पर क्लिक करके उसको ऑल पे कर दीजिए।